स्वागत है भाई लोग एक नई वीडियो में। देख सकते हो गाड़ी निकाल रहा है, देखते हैं निकाल पाएगा कि नहीं पाएगा। तो भाई लगता है निकल जाएगा गाइस। दूर हो रहा है, सामने से नहीं हो रहा है, थोड़ा हम लोग इस पार हैं तो नहीं दिख रहा है ठीक से। निकल गया गाइस। अरे भाई ये क्या हो गया गाइस। देख सकते हो भाई लोग यहाँ पे पलट गया ट्रक। आराम से चलो फट ले खींचो का राफावन में। चलो टाइम पास नहीं करा। टाइम पास मेरे को चाय नहीं मिल रहा था। ये ओकरा जड़बो वही दे कर। ऐसा वाला गिरे मैं चल खींचो बंदा मरते मरते बच गया गाइस से लड़का। मस्त निकले रहती। हाँ। जाते आराम से वाला बंदे निकल जाट में निकल के कहा थे गाड़ी चल निकाल दी मारगड़बाजी करना है। मारते मारते बचा। जैसे कि आप देख सकते हैं इधर रहा लत्ती का नीचे यही लगन के त झांट रे नहीं अरे चरगड़ी कहां थे पहली नहीं बताए पागल नहीं तेरे दिन बाद जल्दी हो गया पूरा जमीन हाँ। गिराना है काय भी अब